अमित जी आप कहाँ से आते हैं सर? लखनऊ। लखनऊ पारा से। हाँ, तो सर ये बताइए, आप तो लोकल के ही हैं, मेरे जी, पास जी। के ही हैं, तो ये बताइए कि कितनी समस्या थी सर आपको? काफी समस्या थी, चक्कर बहुत आते थे, चक्कर दर्द बहुत था, हाँ। बहुत परेशान थे। कमर वगैरह में सर कैसे? कमर में भी तकलीफ थी हमारे। अब सब ठीक है? हाँ, हाँ। पहले से क्या कंडीशन में पहले इम्प्रूवमेंट से है? बहुत सही है हम। सर कितने साल से ये प्रॉब्लम थी? ये करीब 8-10 साल से ही 8-10 साल से प्रॉब्लम थी। अभी कितने सेशन में आप ठीक हुए हैं यहाँ पे? ये 4 सेक्शन में। ये 4 सेशन कितने दिन में कंप्लीट हुए हैं? ये लगभग 1 महीने में हो गए। 1 महीने में कंप्लीट हुए हैं। तो डेली तो नहीं बुलाया सर? नहीं, मैंने? डेली नहीं बुलाया। हाँ। 1 महीने से ऊपर हो गया लगभग हमें। सर इलाज से संतुष्ट है? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। क्या बोलना चाहेंगे? हम बोलना चाहेंगे बहुत अच्छा है। मतलब ठीक हो गए, हमें बहुत, मैं परेशान था। जी जी। दवाइयाँ छूट गई मेरी, सबसे अच्छी बात यही है। जी बिल्कुल ठीक हो गया। चलिए अमित जी, थैंक यू सर, धन्यवाद। वेलकम।